एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, आदाब, सत श्री अकाल। फ्रेंड्स, मैं संतोष कुमार, डायरेक्टर एंड फाउंडर ऑफ नवरत्न अकेडमी। आज इस वीडियो में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज टॉपिक को डिस्कस करने वाला हूं। छात्रों, अगर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज की बात करें तो बहुत सारे तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। बेसिक मेथड है, फॉर्मूला है, लाइन मेथड है, रेशियो मेथड है, ग्राफ मेथड है, इक्विवेलेंट रेट मेथड है और भी बहुत सारे तरीके हैं। क्यों? क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज में परसेंटेज इन्वॉल्व है और पूरी अर्थमेटिक जो है वो परसेंटेज पे बेस्ड है। अगर किसी बच्चे ने, किसी लड़के ने परसेंटेज टॉपिक पे अच्छे से कमांड कर ली तो उसका जो पूरा का पूरा अर्थमेटिक सेक्शन है वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। बस जरूरत है परसेंटेज को अच्छे से समझने की। देखिए, अभी बेसिकली मैं आपको चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में बहुत सारे तरीके सिखाने वाला हूं। वीडियो को बहुत अच्छे से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा। और चीजें बहुत ही सिंपल है, आसान है, लेकिन हम सब ने इनको कठिन बना के रखा हुआ है। बहुत सारे ट्रिक्स हैं, बहुत सारे लॉजिक्स हैं। आप ध्यान से मेरे कॉन्सेप्ट्स को समझिए, देखिए। ऐसा कोई तरीका नहीं रहेगा बाकी जो मैं आपको यहां नहीं बताऊंगा। आप पूरे इंडिया में कहीं भी चले जाना, दिल्ली चले जाना, इलाहाबाद चले जाना, कोटा चले जाना, और जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं पूरे इंडिया के, पूरे भारत की बात कर रहा हूं मैं, पूरे भारत के जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं आप उनमें घूम के आना। जो तरीका मैं आपको यहां देने वाला हूं फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज नहीं इसका। आप बस देखते रहिए मेरे वीडियो को, पूरे तरीके मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। और अगर सीख जाए, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और दूसरों को शेयर करना ना भूलें। अब स्टार्ट करते हैं लेक्चर्स को। देखिए, बेसिकली कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट क्या है हम सब जानते हैं। ब्याज क्या है भाई? सिर्फ मूलधन पर अगर ब्याज लगता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? साधारण ब्याज। और जब मूलधन के साथ साथ अगर ब्याज पर भी ब्याज लगने लगे तो उसको हम क्या बोलते हैं? चक्रवृद्धि ब्याज। सिंपल सी बात है, मूलधन पे ब्याज, साधारण ब्याज, और मूलधन एवं ब्याज पर भी लगने वाला ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। यहां पे कुछ टर्म्स है, सिंपल से टर्म्स हैं भाई। P स्टैंड्स फॉर प्रिंसिपल, यानी मूलधन। मूलधन क्या है? वह राशि जो उधार ली जाती है या फिर उधार दी जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? मूलधन। जैसे आपने किसी से 10,000 उधार ले लिया या 10,000 उधार दे दिया, या 5,000 उधार ले लिया या फिर 5,000 उधार दे दिया, ये क्या कहलाएगा? मूलधन। सेकंड चीज है आर। आर स्टैंड्स फॉर रेट। रेट का तात्पर्य है दर। दर पूरी गणित का सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है। दर हमें क्या बताता है? प्रत्येक 100 पर जितनी एक्स्ट्रा धनराशि हम देते हैं उसको हम दर कहते हैं। जैसे बोला 5%, इसका मतलब 100 रुपया पे आपको 5 रुपये एक्स्ट्रा देना है। बोला 10%, इसका मतलब 100 रुपया पे आपको 10 रुपये एक्स्ट्रा देना है। बोला 20%, मतलब 100 रुपये पे 20 रुपये आपको एक्स्ट्रा देना है। तो दर क्या बताती है हमें? प्रत्येक 100 पर लगने वाली अतिरिक्त राशि, एक्स्ट्रा अमाउंट विच इज पेड ऑन एवरी 100 इज कॉल्ड रेट। प्रत्येक 100 पर लगने वाली अतिरिक्त राशि को हम दर कहते हैं। जैसे बोला 5%, यानी कि 100 रुपया पे हमको 5 रुपया देना है। बोला 10%, यानी 100 रुपया पे 10 रुपया देना है। बोला 20%, यानी 100 रुपया पे हमको 20 रुपया एक्स्ट्रा ब्याज के रूप में देना है। तीसरी चीज है टाइम। टाइम सब लोग जानते हैं भाई, जितने भी समय के लिए पैसा इन्वॉल्व होता है लेन और देन में, वो है समय। 2 वर्ष और 3 वर्ष, 4 वर्ष, 4.5 वर्ष, 1.5 वर्ष, 2.5 वर्ष, ये है समय। समय के बाद आता है अपना SI, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट हिंदी में यदि बात करें तो साधारण ब्याज।
साधारण ब्याज क्या है? सिर्फ मूलधन पर लगने वाला ब्याज, सिर्फ मूलधन पर लगने वाला ब्याज क्या कहलाता है? साधारण ब्याज। इसका पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, साधारण ब्याज के केस में क्या है? प्रत्येक वर्ष ब्याज समान होता है और साथ में प्रत्येक वर्ष मूलधन भी समान होता है। यानी प्रत्येक वर्ष मूलधन एवं ब्याज समान होता है। प्रत्येक वर्ष मूलधन एवं ब्याज समान होता है, या ऐसा भी कह सकते हैं समान अवधि में ब्याज समान होता है। ठीक है, अब बात करते हैं सीआई को लेके। सीआई यानी कंपाउंड इंटरेस्ट। हिंदी में बात करें तो चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज क्या है भाई? मूलधन प्लस ब्याज पर लगने वाला ब्याज। यानी ये ब्याज वह ब्याज है जो मूलधन के साथ साथ ब्याज पर भी लगता है, उसे हम क्या कहते हैं? चक्रवृद्धि ब्याज। ये बातें तो सब जानता है बच्चा, लेकिन ये दूसरा पॉइंट जो मैं लिखने वाला हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि चक्रवृद्धि ब्याज के केस में सीआई में प्रत्येक वर्ष मूलधन एवं मिश्रधन का अनुपात समान होता है। प्रत्येक वर्ष मूलधन एवं मिश्रधन का रेशियो जो है दैट विल बी सेम, रेशियो सेम। Ratio between principal and amount in case of compound interest is same every year. Last है आपका A यानी amount। amount क्या है भाई? amount यानी मिश्रधन। मिश्रधन यानी कि मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन एवं ब्याज के योग को हम क्या बोलते हैं? मिश्रधन। A बराबर P प्लस I। अगर ये साधारण ब्याज है तो साधारण मिश्रधन, और अगर ये चक्रवृद्धि ब्याज है तो चक्रवृद्धि मिश्रधन। अब देखो, ये तो था बिल्कुल बेसिक सी बातें जो बच्चा जानता है, क्योंकि बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं। अब बात करेंगे तरीकों को लेके। अभी जो थ्योरी आपके सामने डिस्कस करी, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं कि भाई चक्रवृद्धि ब्याज क्या है, मूलधन क्या है, दर क्या है, समय क्या है, मिश्रधन क्या है, सब जानते हैं। बट इनके तरीके कौन कौन से पॉसिबल हैं, कितने तरीकों से हम सोच सकते हैं, ये बहुत कम लोग जानते हैं। हाँ, कई वीडियो है यूट्यूब पे, कई कोचिंग संस्थान के टीचर्स भी समझाते हैं, लेकिन वो सारा कॉन्सेप्ट नहीं सिखाते हैं आपको। ठीक है, अभी इस वीडियो में आपको हर चीज मिलने वाली, हर कॉन्सेप्ट मिलने वाला है। इस एक भी कॉन्सेप्ट मैं नहीं छोड़ूंगा जो आपको यहां पे मैं नहीं दूंगा। हर कॉन्सेप्ट आपको यहां मिलेगा, देखिएगा ध्यान से। देखो, सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है वो है बेसिक मेथड। क्या है भाई? बेसिक मेथड। सबसे साधारण मेथड है बेसिक मेथड। बेसिक मेथड में हम क्या करते हैं, देखिए ध्यान से, एक प्रश्न लेंगे। मान लो मूलधन है 1000, दर है 10% और समय है 3 वर्ष।
मूलधन है 1000, दर है 10% और समय है 3 वर्ष, और आपसे कहा कि भाई इसका चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। तो देखो बेसिक मेथड में हम क्या करते हैं कि भाई सिर्फ चक्रवृद्धि ब्याज की परिभाषा को यूज करते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज की परिभाषा क्या है? मूलधन पे ब्याज और ब्याज पे ब्याज, यही तो चक्रवृद्धि ब्याज है। तो सिर्फ इस डेफिनेशन का यूज करेंगे और आंसर को निकालेंगे। देखिए मूलधन कितना है भाई 1000, और पहली साल के अंत में इसका 10% अगर हम देंगे ब्याज तो कितना हो जाएगा 100, यानी ये हो गया पहली वर्ष का ब्याज, 1 साल कंप्लीट। अब जब दूसरी साल फिनिश होगी तो 1000 पे ब्याज देना है और साथ में 100 पर भी ब्याज देना होगा, तो ये कितना हो जाएगा 1100, और 1100 का 10% कितना होता है भाई 110। तो ये कौन सी साल का ब्याज हो गया? दूसरी साल का ब्याज। जब तीसरी साल फिनिश होगी तो इस पे भी ब्याज और साथ में इस पे भी ब्याज, तो ये कितना हो जाएगा 1210, और 1210 का 10% कितना होता है 121। तो ये क्या हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा तीसरे वर्ष का ब्याज। अब उसने बोला 3 साल का कुल ब्याज, तो आप क्या करो पहली साल और दूसरे साल और तीसरे साल के ब्याज को जोड़ दो, तो कितना आ जाएगा ये 331। ये तो था बिल्कुल बेसिक मेथड, साधारण मेथड, इसमें हमने कुछ नहीं किया, मात्र चक्रवृद्धि ब्याज की परिभाषा को यूज किया। अभी देखो दूसरा तरीका, तरीका नंबर दूसरा, इसको हम बोलते हैं लाइन मेथड। लाइन मेथड में क्या है, एक रेशियो है जिसे आपको याद करना होगा, ये फिक्स है रेशियो। 3 वर्ष का रेशियो होता है 3-3-1। पहला 3 बताता है कि मूलधन पे ब्याज 3 बार मिलेगा, दूसरा 3 बताता है कि ब्याज पे ब्याज 3 बार मिलेगा, और आखिरी का 1 बताता है कि ब्याज के ब्याज पर ब्याज 1 बार मिलेगा। बस इसको यूज करो। तो भाई मूलधन कितना था 1000, और जितनी साल हो उतनी बार 10% निकाल दो। 1000 का 10% कितना होता है 100, और 100 का 10% कितना होता है 10, और 10 का 10% कितना होता है 1। चूंकि 3-3-1 का मतलब ये है कि पहले वाले में 3 का गुणा, इसमें 3 का गुणा, इसमें 1 का गुणा, तो 100 तिया 300, 10 तिया 30, और 1 कम 1, तो कितना आ गया भाई आंसर 331। यह है तरीका नंबर दूसरा। अभी आप देखो तरीका नंबर तीसरा। तीसरे तरीके में हम क्या करते हैं, रेशियो लगाते हैं, रेशियो मेथड। अभी आपको लास्ट में पॉइंट बोला था कि चक्रवृद्धि ब्याज के केस में मूलधन एवं मिश्रधन का अनुपात समान होता है। तो इसी पॉइंट को अपन यूज करेंगे कि भाई अभी देखो आप, ये है मूलधन और ये है मिश्रधन। पहली साल का मूलधन कितना होगा 1000, रेट कितनी है 10%। तो देखो अभी यहाँ पे हम मूलधन वगैरह यूज नहीं करने वाले, सीधा रेट का यूज करेंगे। रेट 10% किसके बराबर 1/10 के। 1/10 का तात्पर्य होता है 10 रुपया पे 1 रुपया ब्याज, यानी अगर मूलधन 10 रुपया है, ब्याज 1 रुपया है, तो मिश्रधन कितना हो जाएगा 11। चूंकि ये पहली साल का रेशियो है, यही रेशियो दूसरी साल का भी रहेगा और यही रेशियो तीसरी साल का भी रहेगा। तो 10 × 10 × 10 कितना आ गया 1000, 11 × 11 × 11 कितना आ गया 1331, और मिश्रधन में से मूलधन घटा दो तो कितना आ जाएगा 331। ये था तरीका नंबर तीसरा। अब देखो चौथा तरीका, चौथा तरीका है ग्राफ मेथड। दिस इज द ग्राफ मेथड। ग्राफ मेथड को मैं बोलता हूं चक्रवृद्धि ब्याज का ब्रह्मास्त्र। ये ब्रह्मास्त्र है। इस ग्राफ मेथड से चक्रवृद्धि ब्याज के हर प्रकार के सवाल सॉल्व हो सकते हैं। अब इसको ध्यान से देखिए आप, अपने पास था क्या, मूलधन कितना था भाई 1000,
और ग्राफ में ध्यान से देखिए, जितनी साल उतनी लाइन, जितनी साल उतनी लाइन, तो पहली साल पहली लाइन, दूसरी साल दूसरी लाइन, तीसरी साल तीसरी लाइन। पहली साल बताएगी पहली साल का ब्याज, पहली लाइन बताएगी पहली साल का ब्याज, दूसरी लाइन बताएगी दूसरी साल का ब्याज, और तीसरी लाइन बताएगी तीसरी साल का ब्याज। 1000 का 10% कितना होता है भाई? 100। ये हो गया पहली साल का ब्याज। दूसरी साल जब जाएगा तो मूलधन पे ब्याज कितना रहेगा? 100, और इस ब्याज पे ब्याज कितना रहेगा? 10। तीसरी साल में जाएगा तो मूलधन का ब्याज कितना हो जाएगा? 100। इस पुराने ब्याज का ब्याज कितना हो जाएगा? 10। इस ब्याज का ब्याज कितना हो जाएगा? 10। और इस 10 का ब्याज कितना हो जाएगा? 1। और इन सब को जोड़ देने से आपको आएगा 331। ये था तरीका नंबर 4। अब देखो तरीका नंबर 5। तरीका नंबर 5 कहता है इक्विवेलेंट रेट मेथड। तरीका नंबर 5 को हम कहते हैं इक्विवेलेंट रेट मेथड। इस मेथड के अनुसार क्या है कि आप जितने साल हो उन अलग, पहली साल 10%, दूसरी साल 10%, तीसरी साल 10%, अगर साधारण ब्याज दर निकालो 30%, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें तो इसमें अगर हम इसका 1% बना लें तो वो 30% नहीं होता है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है। उसको हम 1% बना के सीधा साधारण ब्याज की तरह सॉल्व कर सकते हैं। जैसे 10% है यहाँ पे, तो 10% का 3 वर्ष का जो इक्विवेलेंट रेट होता है वो होता है 33.1%। ये कैसे निकाले जाते हैं मैं आपको अगली वीडियो में सिखा दूंगा। अभी आप ध्यान से देखो, हर साल का हर परसेंटेज का एक इक्विवेलेंट रेट होता है, इसको आपको याद करना पड़ेगा, निकालना हम आपको सिखा देंगे। अब डायरेक्ट आप क्या करो, सीधा सीधा 1000 का 33.1% निकाल दो, आंसर कितना आ जाएगा? 331। यानी कि आप साधारण ब्याज के तरीके से चक्रवृद्धि ब्याज को लगा सकते हो अगर आपको इक्विवेलेंट रेट मेथड अच्छे से पता है और परसेंटेज आपको याद है। ये हो गया आपके पास चक्रवृद्धि ब्याज के 5 तरीके। छठा तरीका तो सब जानते हैं, बिल्कुल मोस्ट फेमस है भाई, A बराबर P 1 प्लस R अपॉन 100 की पावर n। इसको लगा दो आप। अभी और भी 2 तरीके हैं, ठीक है। फिलहाल आप ये बताओ कि ये तरीके आपको समझ में आए कि नहीं आए। अगर नहीं आए हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे नंबर पे 9936362459 पे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। ठीक है, हाँ हो गए।